दोस्तों कुछ ऐसे जानवर जिन्हें आपने टीवी में और मूवी में ही देखा होगा, लेकिन आज आप असल में उनकी आवाज सुनोगे। नंबर 1 टाइगर। दोस्तों टाइगर बहुत ही फुर्तीला और ताकतवर जानवर है, तो ये रही उसकी आवाज। नंबर 2 दोस्तों एलिफेंट। दोस्तों एलिफेंट बहुत ही ताकतवर और विशाल जानवर है, तो ये रही इसकी आवाज। नंबर 3 को देखने से पहले दोस्तों कॉलेज में पढ़ते हैं तो लाइक करें, और अगर स्कूल में पढ़ते हैं तो सब्सक्राइब करें। नंबर 3 क्रोकोडाइल। दोस्तों आपको पता होगा कि कछुए की जो ऊपर की परत होती है वो कितनी मजबूत होती है, लेकिन इसके सामने वो कुछ नहीं है। इसका जबाड़ा बहुत मजबूत होता है, तो ये रही इसकी आवाज।